Welcome back. We were discussing the page replacement algorithm, and today we will learn the new page replacement algorithm, which is called least recently used page replacement algorithm, or you can say it is also called LRU. First, we'll understand the working of the LRU. That means what? Select a page which is not used recently. Means हाल ही में जो पेज को यूज नहीं किया गया है उसको आप रिप्लेस कर दो. पेज को बहुत पहले ही यूज किया गया है. बहुत पहले मीन्स वॉट? रेफरेंसिंग. तो ऐसे हम रिफर करते वन आफ्टर दी अदर, लेकिन नॉट रिसेंटली यूज को हमको कैसे देखना पड़ेगा? बैकवर्ड देखना पड़ेगा. ठीक है, तो लेट अस सी द एग्जाम्पल, यू विल गेट अ क्लियर आइडिया. सो रेफरेंसिंग गिवन ओवर ईयर इज विच रेफरेंसिंग? अ वेरी लॉन्ग रेफरेंसिंग इज गिवन ओवर ईयर, दिस रेफरेंसिंग. नाउ वी हाउ मेनी पेज frames are there? Four there. Okay, initially all the frames are blank. जब भी आपका process execution start कर रहा है तो frames सारी blank होंगी. So zero, there is a page fault. Then two, two is also not in the memory. So there is a page fault. Then zero, two, one. Once again there is a page fault. Then zero, two, one. And three is also not in the memory. That means there is a page fault. Now to accommodate page number 5, we have to replace these pages. So recently 3 use kiya hai humne, then 1, 2 and 0. To 0 sabse pehle use kiya hai, yani bahut piche humne usko use kar liya hai. To uska time yahan par frame ke andar usne kafi time spend kar liya hai, and it is not used recently means what? We can replace that page. So we can replace the page number 0 with page number 5. 5, 2, 1, 3. There is a page fault. So arrow dikhana hai. Page 4. Page 4 is also not in the memory. 5, 2, 1, 3 are the victim pages to be replaced. Bichare in pages mein se kisi ek page ko hume replace karna padega. But 5 humne abhi use kiya hai. 3 abhi use kiya hai. Usse pehle 5 se pehle use kiya hai. Then 3 se pehle kya use kiya hai? 1. And 1 se pehle kaun sa use kiya hai? 2. तो सबसे पुराना पेज इसमें कौन सा है? पेज नंबर 2. सो वी कैन रिप्लेस द पेज नंबर 2. सो 5, 5 अब 2 की जगह क्या आएगा? 4, 1 एंड 3. ओके, सो दिस इज पेज नंबर 4. वी हैव रिमूव्ड द पेज नंबर 2 एंड इंक्लूडेड द पेज नंबर 4. नाउ अगेन पेज नंबर 6. 6 इज ऑल्सो नॉट इन द मेमोरी. नाउ द अवेलेबल पेजेस आर 5, 4, 1, 3. 4 को तो अभी हमने यूज किया है, फाइन. देन 5 को भी यूज किया है. देन 3 को एंड 1 को. सबसे पुराना इसमें कौन सा पेज नंबर है? पेज नंबर 1. सो वी कैन रिप्लेस द पेज नंबर 1. सो इट इज 5, 4, 6, 3. ओके, सो देयर इज अ पेज फॉल्ट. नाउ हियर द पेज 3 इज ऑलरेडी इन द मेमोरी, सो वी डोंट नीड टू रिप्लेस एनी पेज. It is already in the memory. We can leave this blank as it is. अगर हमें नहीं लिखना यहाँ numbers तो हम blank छोड़ सकते हैं. Then 7. But 7 is not in the memory. That means what? We have to replace the page. The victim pages are 5, 4, 6 and 3. 3 को अभी हमने use किया है. 6 को उससे पहले use किया था. Then 4. Then 5. Okay. तो इनमें से सबसे पुराना कौन सा है? Page number 5. So we can replace the page number 5 with page number 7. So 7, 4, 6, 3. That is a page fault. Okay. Then page number 4. Page number 4 is still in the memory. That means no page fault. 7 means it is in the memory. No page fault. Page number 3, it is in the memory. 3, it is in the memory. Now 5. Page number 5 ke liye ab hum kisko replace karenge? 3 abhi use hua hai. ओके, यहाँ दो बार 3 यूज हुआ है. ओके, तो 3 को हम रिप्लेस नहीं करेंगे. देन 7, 4 एंड 6. 6 काफी पहले यूज किया था तो हम किसको रिप्लेस कर देंगे? अब 6 को रिप्लेस करेंगे और 6 की जगह किसको अकोमोडेट करेंगे हम? पेज नंबर 5. सो 7, 4, 5 एंड 3. देयर इज अ पेज फॉल्ट. If you don't want to write the pages, you can leave these pages blank. Means what? The pages are already in the memory. Okay, there is no page fault. That
Then 5, once again 5 is in the memory, means no page fault. 3 is also in the memory, no page fault. Now for 1, 1 needs to be brought in the memory. The victim pages are 7, 4, 5, 3. अब वापस से आपको देखना है इधर 1 के यहाँ स्टार्ट करना है. सो 3 इज यूज रिसेंटली, 5 इज यूज रिसेंटली, 3 इज यूज रिसेंटली, 7, ओके, एंड 4. 4 सबसे पुराना है तो हम किसको रिप्लेस करेंगे, 4 को रिप्लेस करेंगे. एंड 4 की जगह किसको लेकर आएंगे, 1 को लाएंगे. सो 7, 1, 5, 3, देयर इज अ पेज फॉल्ट. ठीक है, ये ब्लैंक छोड़ोगे तो भी चलेगा, नहीं तो आपको जस्ट राइट डाउन द नंबर्स, प्रीवियस फ्रेम में जो नंबर्स हैं वही नंबर्स लिख लेने हैं, लेकिन एरो नहीं दिखाना है. एरो नहीं दिखाया मीन्स व्हाट, देयर इज नो पेज फॉल्ट. ओके, 1, वंस अगेन देयर इज नो पेज फॉल्ट. देन 7, नो पेज फॉल्ट. देन 2, 2 इज नॉट इन द मेमोरी, दैट मीन्स व्हाट, वी हैव टू रिप्लेस अ पेज फ्रेम. विच पेज फ्रेम वी हैव टू रिप्लेस अमंग दिस, 7 इज यूज रिसेंटली, 1 is used recently, 3 is used recently, and 5. The 5 one is which is used back ahead in time. Sorry, backward in time. So we can replace which page number? Page number 5. So 7, 1, 2, 3. And there is a page fault. Now again 3. 3 is already in the memory. That means what? No page fault. We can leave as it is. Now 4. 4 is not in the memory, so we have to bring page number 4 in the memory. Look behind over this, which page needs to be replaced now? 3 is used over here only, then 2 is used, 7 is used, and 1. 1 ko humne bahut piche use kar chuke hain, to 1 ko hum aaram se replace kar sakte hain. So here 7, 4, 2, and 3. Okay? And there is a page fault. And there is a page fault. Okay. Then 1. Once again अब 1 आ गया. 1 आ गया यानि आपको फिर से पेज रिप्लेसमेंट करना है. और ये इन पेजेस में से किसको हम रिप्लेस करेंगे? 4 को हमने यूज किया है अभी, 3 को यूज किया है, 2 को, एंड 7. 7 बहुत पीछे यूज हो चुका है. दैट मीन्स वॉट, वी कैन रिप्लेस पेज नंबर 7 बाय पेज नंबर 1, 2, 3 एंड एरो. ये जो ब्लैंक छोड़ दिए हैं, ब्लैंक का मतलब क्या है, यहाँ पर पेज फॉल्ट नहीं है. आपको चाहिए तो आप यहाँ पर प्रीवियस फ्रेम के अंदर जो आपने लिखा है वही चीज आप लिख सकते हैं, अदरवाइज इसको ब्लैंक छोड़ दो. सिर्फ ये एरो वाले जो हैं वही हमको कैलकुलेट करने हैं. तो फाइंड हाउ मेनी पेज फॉल्ट आर देयर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 and 13. तो कितने पेज फॉल्स आपके हो गए, देर आर 13 पेज फॉल्स. ओके, नाउ लेट अस सी अनदर एग्जांपल. अनदर एग्जांपल, दिस इज द रेफरेंस स्ट्रिंग गिवन टू यू. ओके, एंड हाउ मेनी पेज फ्रेम्स आर देयर, अगेन पेज नंबर 4 पेज फ्रेम्स आर देयर. इनिशियली ऑल द फ्रेम्स आर ब्लैंक, दैट मीन्स 1, देर इज अ पेज फॉल्ट, ड्रॉ एन एरो. 1, 2, ड्रॉ एन एरो, देर इज अ पेज फॉल्ट. 1, 2, 3, draw an arrow, there is a page fault. 2 is already in the memory, that means no page fault. Blank छोड़ना है तो blank रखो, नहीं तो यहाँ पर लिख दो. Then it is 5, so 1, 2, 3 and 5, there is a page fault. Okay, then 6, among these pages 1, 2, 3 and 5, which page is to be replaced? Look over here, in behind, पीछे देखना है आपको. So 5 is recently used, 2 is used before 5, and before 2, 3 is used, and again 2 is used, and the oldest page is which page? Page number 1. Least recently used page kaun sa hai? Page number 1 hai, to replace kar do usko 6 ke saath. So 2, 3, 5, and there is a page fault. Then 3, 3 is already in the memory, means no page replacement, so no arrow. Then 4, 4 के लिए वापस से पेज रिप्लेसमेंट करना है, और कौन से विक्टिम पेजेस हैं? 2, 6, 3 एंड 5. विच पेज नीड्स टू बी रिप्लेस्ड? 3 इज यूज्ड रिसेंटली, 6 उससे पहले यूज हुआ था, 5 एंड द ओल्डेस्ट पेज इज पेज नंबर 2. सो वी कैन रिप्लेस पेज नंबर 2 बाय पेज नंबर 4. सो 3, 5 एंड देयर इज अ पेज फॉल्ट. 6 इज ऑलरेडी इन द मेमोरी, मीन्स नो
पेज रिप्लेसमेंट, 3, 5, नो पेज रिप्लेसमेंट मीन्स नो पेज फॉल्ट, 3 इज ऑल्सो इन द मेमरी, सो वंस अगेन सेम सीक्वेंस लिख दीजिए, यहाँ पर पेज फॉल्ट नहीं हुआ है। देन 7, 7 के लिए पेज फॉल्ट होगा क्योंकि 6, 4, 3 एंड 5 ही पेजेस मेमोरी के अंदर हैं, दैट मीन्स आपको 7 के लिए रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। और कौन से विक्टिम पेजेस हैं? 6, 4, 3, 5। अब यहाँ पर सीक्वेंस देख लो, 3 रिसेंटली यूज हुआ है, उससे पहले 6, उससे पहले 4, 3, 6 एंड ओल्डेस्ट पेज कौन सा है? पेज नंबर 5, क्योंकि वो बहुत पहले यूज हो चुका है, यानी हमको किसको रिप्लेस करना है? 5 को रिप्लेस करना है, 6, 4, 3, 7 एंड देयर इज अ पेज फॉल्ट। ओके, देन 3, 3 इज ऑलरेडी इन द मेमोरी, सो 6, 4, 3, 7 नो पेज फॉल्ट मीन्स नो एरो। देन 1, 1 के लिए आप कौन से पेजेस आप रिप्लेस कर सकते हो? 6, 4, 3, 7, 3 हैज बीन यूज रिसेंटली, 7 भी यूज हो चुका है, 3, देन 6, 4, तो इनमें से कौन सा सबसे पुराना हो गया? बहुत पहले कौन सा यूज हमने किया है? पेज नंबर 4, तो दैट मीन्स यू कैन रिप्लेस पेज नंबर 4 विद पेज नंबर 1, 3, 7 एंड देर इज अ पेज फॉल्ट। 5, अब 5 के लिए वापस से 1 इज यूज रिसेंटली, बिफोर दैट 3 वॉज यूज, बिफोर दैट 7, 3, ओके, देन 6, सो अमंग दिस विच वन इज ओल्डेस्ट? 6, सो वी कैन रिप्लेस 6 बाय 5, 5, 3, 7 एंड देर इज अ पेज फॉल्ट। ओके, देन 3, 3 इज ऑलरेडी इन द मेमोरी, ब्लैंक छोड़ो या तो जस्ट कॉपी कर लो पुराने वाले जो फ्रेम्स हैं, लेकिन यहाँ पर एरो नहीं दिखाएंगे क्योंकि यहाँ पर पेज फॉल्ट नहीं हुआ है। नाउ 6, 6 इज नॉट इन द मेमोरी, दैट मीन्स वॉट यू हैव टू रिप्लेस द पेज? 3 हैज बीन यूज रिसेंटली, बिफोर दैट 1, सॉरी 5, 1, 3, 7 इज द ओल्डेस्ट, सो वी कैन रिप्लेस 7, 5, 1, 3 एंड इंस्टेड ऑफ 7 वी कैन राइट 6, देयर इज अ पेज फॉल्ट। 3 इज ऑलरेडी इन द मेमोरी मीन्स वॉट? वी डोंट हैव टू पेज फॉल्ट, रुकेगा नहीं प्रोसेस, अपना काम करता जाएगा। देन 4, 4 के लिए कौन सा पेज रिप्लेस करेंगे? अगेन इस सीक्वेंस में देखो, 3 को यूज किया है पहले, 6, 3, 5, 1, तो सबसे पुराना इसमें कौन सा है? 1 है, 1 को आप रिप्लेस कर दीजिए, सो 5, 4, 3, 6 एंड एरो बिकॉज देयर इज अ पेज फॉल्ट। नाउ 2, 2 के लिए किसको रिप्लेस करेंगे? 4 अभी यूज हुआ है, 3, 6, 3, 5, तो ओल्डेस्ट कौन सा है? पेज 5 है, जस्ट रिप्लेस पेज 5 विद पेज नंबर 2, 4, 3, 6। लीस्ट रिसेंटली यूज का मतलब क्या है? जो पेज पहले आ चुका है, सबसे पुराना पेज होगा इनमें से, उसी को आप रिप्लेस कर दो, ठीक है। देन नेक्स्ट वन इज 4, 4 इज ऑलरेडी इन द मेमोरी मीन्स नो पेज फॉल्ट, ब्लैंक रखना है तो ब्लैंक रखो, अदरवाइज राइट द सेम सिक्वेंस, 3 भी पेज है तो सो नो पेज फॉल्ट, 3, 6, 4 is also in the memory means no page fault, 4, 3, 6, then 5, अब हमको पेज फॉल्ट करना पड़ेगा क्योंकि 5 is not in the memory, so 4 is used recently, 3 is used recently, again 4 use किया है, 2 use किया है, 3 use किया है, 6, 6 बहुत पुराना है तो 6 को replace कर दो, so 2, 4, 3 and 5, there is a page fault. पेज फॉल्ट का मतलब क्या है? आपको यहाँ पर एरो दिखाना पड़ेगा, व्हाट यू हैव टू शो, यू हैव टू शो एन एरो ओवर हियर, सो देयर इज एन एरो। नाउ 1, 1 भी मेमोरी में नहीं है मींस आपको रिप्लेस करना है, 5 अभी यूज हुआ है, 4, 3, 4, 2, ओके, सो ओल्डेस्ट 1, व्हिच इज द ओल्डेस्ट 1, ओल्डेस्ट 1 इज पेज नंबर 4, सो वी कैन रिप्लेस पेज नंबर 4, ओके, क्योंकि 3 आ चुका है ना ऑलरेडी। अगेन वी कैन चेक इट, ओके, 5 यूज हुआ है रिसेंटली, 4, 3, 4, 2, 3, ओके, सो हम किसको रिप्लेस करेंगे? वी कैन रिप्लेस पेज नंबर 2, सो वी हैव टू रिप्लेस पेज नंबर 2, सो 1, 4, 3, 5 एंड देयर इज अ पेज फॉल्ट।
Now count the total number of arrows. Total number of arrows represent the number of page faults. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 and 14. So total number of page faults over here are how much? 14 page faults.